गाइज़ आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। और गाइज़ आज के इस वीडियो में आप सभी को मैं बताने वाला हूं कि अगर आपके पास Realme का फ़ोन है, Realme C20 का फ़ोन है, या तो फिर Realme C21 या तो फिर Realme C21Y, तो आपके पास ये वाला फ़ोन है और आपके फ़ोन में गाइज़ स्पीकर प्रॉब्लम आ रही है। आपके फ़ोन का स्पीकर जो है वो बिल्कुल भी वर्क नहीं कर रहा है। आप जब भी कोई भी वीडियो देखते हैं तो आपके फ़ोन में स्पीकर नहीं बजता है। तो गाइज़ ये जो प्रॉब्लम है वो अगर आपके फ़ोन में आ रहा है तो आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को इसका सॉल्यूशन बताने वाला हूँ कि कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो गाइज़ आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करिए, और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो यहाँ पे दोस्तों सिंपली से मैं आपको कुछ तरीके बताऊंगा जिसके बाद आपके फ़ोन में स्पीकर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो आप सभी लोगों को उन तीनों तरीक़ों को, मतलब कि जो भी तरीका मैं आपको बताऊंगा उसको आपको अपने फ़ोन में अप्लाई करना है। फिर गाइज़ आपके फ़ोन में ये प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। तो जब भी आपके फ़ोन में स्पीकर प्रॉब्लम आता है तो दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले तो गाइज़ आप जो है अपने फ़ोन को रीसेट करिए। हो सकता है रीसेट करने के बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, बट अगर फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है तो दोस्तों आप क्या कीजिए, आप हो सकता है आपके फ़ोन में कुछ सेटिंग वगैरह हो चुकी हो, तो आप जो है अपने फ़ोन का सेटिंग रीसेट कर दीजिए। सेटिंग रीसेट करने के लिए आपको क्या करना है दोस्तों, आपको यहाँ पे अपने फ़ोन में सेटिंग एप्लीकेशन को होल्ड करना है और यहाँ पे आपको ऐप इन्फॉर्मेशन में चले जाना है। फिर यहाँ पे आप जो है सेटिंग वाले ऑप्शन पे आ जाएंगे। तो यहाँ पे दोस्तों आपको स्टोरेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको इसको पूरा क्लियर कैचे कर देना है, यानी कि सेटिंग को क्लियर कैचे कर देना है। तो जैसे ही आप सेटिंग को क्लियर कैचे करते हैं तो आपके फ़ोन में जो भी सेटिंग आपने करी थी पहले वो सारा रीसेट हो जाएगा और उसके बाद आपको फिर से अपने फ़ोन को रिबूट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो गाइज़ इसी तरीके से आप जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।